जी अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी। सारे भाई ठीक ठाक है। लो मेरे भाइयों, माशाल्लाह से शौक करें आप टैडन मादी हैं। ठीक है जी, ये एक रामपुरी मादी है। शौक करें आप बगैर सारी टैडन मादी, लाहौर शहर की लोकेशन, कारगो हाल पाकिस्तान। मेरे भाई शौक करें, सारी खड़ी हड्डी की मादी हैं, एक से एक मादी, सारी 10 की 10 मादी हैं। चेक करें आप, शौक इनका करें। नज़र आ रही होंगी भाई को वीडियो में भी। हर मादी अल्लाह के हुक्म से सेहत याफ्ता, किसी को किसी किस्म का मसला नहीं है, हड्डी जोड़ का नहीं मसला। चेक करें ज़रा, 10 मादी है। जिन भाइयों की मादियों की ख्वाहिश थी इंशाल्लाह ताला पूरी हो जाएगी। आउट क्लास स्टैंडर्ड की कबूतरी हैं। ठीक है, कारगो हाल पाकिस्तान शौक भाइयों को भी करवाते हैं इनका। सारी मादियाँ सर पर हैं, अल्लाह के हुक्म से सेहत याफ्ता। ये देखें ज़रा मादियों के स्टैंड, हर मादी एक दूसरे से अच्छी है। ये देखें ज़रा, देख रहे हैं। टोटल खड़ी हड्डी की मादी हैं, चेक करें आप। जी प्यारे भाई, ये आँख का शौक करें आप, पहली फीमेल। ठीक है जी, पर देखें आप, पूरी बड़ी ब्रीडर मादियाँ हैं माशाल्लाह। चेक करें जी प्यारे भाई, ये दूसरी फीमेल का शौक करें आप। चेक करें ज़रा, ठीक है जी, प्योर टैडन कबूतरी और कबूतरी हैं। चेक करें अल्लाह के हुक्म से। पर देखें इसका कैसा आउट क्लास स्टैंडर्ड का इसका पल्ला है, ज़बरदस्त चीज़ है ये दूसरी फीमेल। जी प्यारे भाई, ये शौक करें ज़रा आँख का आप। ठीक है जी, तीसरे पीस का। और ये पर देखें, ये दुम है मेरे भाई, और ये पंजे। जी प्यारे भाई, ये चौथी फीमेल का शौक करें आँख का आप। और ये पर देखें माशाल्लाह से कितना लाजवाब पल्ला है इसका। और ये दुम है, ये पंजे। जी प्यारे भाई, ये पांचवी फीमेल का शौक करें आप। पर देखें आप, ये दुम, ये देखें कलर इसका, ये कड़ी डली है इसको। जी प्यारे भाई, ये फीमेल की आँख का शौक करें आप। पर देखें आउट क्लास स्टैंडर्ड का पल्ला है, ये दुम और ये पंजे। जी प्यारे भाई, शौक करें ज़रा मादियों का। ठीक है जी, जिस किसी भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करें। चेक करें, सारी खड़ी हड्डी की मादियाँ हैं। लोकेशन लाहौर शहर, कारगो हाल पाकिस्तान मेरे भाई। ठीक है जी, शौक अच्छे तरीके से मैंने करवाया। जो भाई घर से आगे लेना चाहे आ जाए, कारगो भी हो जाएंगी।